सामने आया था मंगल सूत्र में पॉलिटिक्स को लेकर मंगल सूत्र कर उनको भी दिया जाएगा जिनके ज्यादा बच्चे हैं उसके बाद भाजपा ने इस तरीके से व्याख्या रिलीज की है कि मनमोहन सिंह द्वारा ये बोला जा रहा था कि माइनॉरिटीज को उठाएंगे ये पूरे पॉलिटिक्स को आप कैसे देखते देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी अब कार्यवाहक हाँ प्रधानमंत्री कोड ऑफ कंडक्ट लगने के बाद न कोई मंत्री रहता है न प्रधानमंत्री रहता है वो आप भाजपा के भाजपा के नेता नरेंद्र मोदी है लेकिन अगर इस प्रकार की कमेंट्स प्रचार में कोई करता है इतना बड़ा नेता तो ये दुखी बात है अब ये लोग मंगल सूत्र तक पहुंच गए हैं हाँ जिनको ज्यादा बच्चे हैं जिसको कम बच्चे हैं ये क्या प्रचार का मुद्दा है क्या आप विकास के ऊपर क्यों नहीं बात करते आप देश की सुरक्षा के ऊपर क्यों नहीं बात करते आप राष्ट्र के राष्ट्रीय मुद्दे पर क्यों नहीं बात करते दस साल में आपने क्या किया है और आगे क्या करने जा रहे हैं आप उसके ऊपर बात नहीं करते ये जो इस प्रकार की भाषा अगर दूसरा कोई करता तो आप क्या करते मंगल सूत्र तक आप हमारी बहनों की माताओं की मंगल सूत्र तक आपका हाथ जा रहा है उसका मतलब है आपका दिमाग पूरी तरह से बिगड़ गया है और आप हारने जा रहे हैं आपको हार का डर सता रहा है और इसकी वजह से आपके मुंह से इस प्रकार की भाषा आती है इलेक्शन so, कमीशन का जो लेटर आया है कि ये जो और इलेक्शन कमीशन ने इस प्रकार की अगर कोई भाषा का इस्तेमाल करता है हमारी पार्टी का जो गीत है उसमें भवानी माता का जिक्र आता है तो आपको तकलीफ है हिंदू धर्म और हिंदू संस्कृति की बात आती है तो आपको तकलीफ है और आप हमें उस शब्दों को बयान करने की बात करते हो भवानी माता नहीं चलेगी भवानी माता महाराष्ट्र में नहीं चलेगी तो छत्रपति शिवाजी महाराज की कुलदेवता है आप उसके ऊपर एडजेक्शन लेते हो लेकिन प्रधानमंत्री का हाथ माता बहनों के मंगलसूत्र तक जाता है आप ये नहीं दिखता है क्या इलेक्शन कमीशन को अरविंद केजरीवाल को जो इंसुलिन नहीं देने की बात आ रही है आज में भी मामला है किस तरह से देखते हैं मुझे भी मेरी दवा नहीं मिल रही थी अरविंद केजरीवाल जी सबको मालूम है डायबिटीज के बहुत सीरियस उनकी बीमारी है डायबिटीज इंसुलिन होता है दवाई होती है ये तो एक मानवता चाहिए ना ह्यूमैनिटी चाहिए एक मुख्यमंत्री है अरविंद केजरीवाल जी एक मुख्यमंत्री है पूरा बहुमत उनके पास है विधानसभा में एक सामाजिक कार्यकर्ता है लेकिन आप उनको उनकी दवा उनके साथ नहीं लेने जा रही है उनके तक नहीं पहुंच रही है तो आप क्या उनका, उनका अंदर हत्या करना चाहते हो इस तरह से मेरा भी अनुभव है मेरी भी दवाई नहीं पहुंचती तो हमें वो झगड़ना पड़ता अगर आप हमारी दवाई नहीं देते हो जेल में हमारे जैसे लोगों को तो जो सामान्य कैदी है उनकी क्या हालत होगी अंदर मनोज सुसिदिया जी है सत्येंद्र जैन है केजरीवाल जी है हमारे भाई हेमंत सोरेन जी है आ? ये सभी लोग गुनेगार नहीं है आपकी राजनीतिक जो बदली की भावना है उनके वजह से आपने उनको जेल में डाला है अगर आपने जेल में डाला है तो एटलीस्ट उनको आप दवा तो दीजिए इमरजेंसी में आपत्तकाल में अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर अडवाणी तक और बाला साहेब देवरस तक सभी बड़े नेताओं को जेल में डाला था लेकिन जो मुझे जानकारी है इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री जी खुद सभी जेलर से जहां जहाँ थे बात करती थी और सभी नेताओं की व्यवस्था चाहे दवा हो चाहे उनका खाना पीना हो चाहे और कुछ खुद उन बारे में जानकारी लेती थी और सबके दवाई और सब सबकी जो जरूरत थी वो जेल में भी पूरी करती थी ये जो है मोदी जी की सरकार अमित शाह जी की सरकार ये तो बहुत खतरनाक और शैतानी सरकार है जो मुख्यमंत्री को दवा तक नहीं दे निवडणूक आयोगाने पत्र आहे जय भवानी या आक्षेप निवडणूक आयोग निवडणूक आयोग हा भारतीय जनता पक्षाची एक शाखा आहे सध्याचा निवडणूक आयोग ही भारतीय जनता पक्षाची शाखा आहे दिल्लीमधलं निर्वाचन आयोग जे आहे त्याच नाव बदलून भाजपा निर्वाचन आयोग करणं गरजेचं आहे महाराष्ट्रामध्ये जय भवानी हा शब्द किंवा हर हर महादेव आ या घोषणा पिढ्यान पिढ्या फिड़या दिल्या जात आहे त्याच्यावरती कुणी आतापर्यंत बंदी आणली नव्हती काँग्रेसच्या राज्यातही बंदी नव्हती काँग्रेसच्या राज्यात सुद्धा जय भवानी जय शिवाजी हर हर महादेव त्याला बंदी नाही घर घर मोदी चालतंय तुमचं हा पण हर हर महादेव चालत नाही जय भवानी चालत नाही हा तुमचं नमो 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 ढमो धमो ते चालत आहे लेकिन पण हे चालत नाही जय भवानी हिंदू धर्मावर एक शब्द आहे तो चालत नाही कसलं तुमचं सरकार बकवास हिंदुत्ववादी सरकार हिंदुत्ववादी सरकार ते तुमचे फडणवीस म्हणतात आम्हाला तुम्हाला हिंदुत्वाचा काय हिंदुत्वाचं नाव घेण्याचा अधिकार नाही तुम्हाला आहे तुम्ही काय दिवे लावलेत हिंदुत्वाचे काय लावलेत तुम्ही हिंदुत्वाची शिवसेनेचा हिंदुत्वाशी जो संबंध आहे त्याच्या आसपासही भारतीय जनता पक्ष फिरकू शकत तुमचं व्यापार हा पण हर हर महादेव चालत नाही जय भावाने चालत नाही हा तुमचं नमो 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 ढमो धमो ते चालत आहे पण हे चालत नाही जय भवानी हा हिंदू धर्मावर एक शब्द आहे तो चालत नाही कसलं तुमचं सरकार बकवास हिंदुत्ववादी सरकार हिंदुत्ववादी सरकार ते तुमचे फडणवीस म्हणतात आम्हाला तुम्हाला हिंदुत्वाचा काय हिंदुत्वाचं नाव घेण्याचा अधिकार नाही तुम्हाला आहे तुम्ही काय दिवे लावलेत हिंदुत्वाचे काय लावलेत तुम्ही हिंदुत्वाची शिवसेनेचा हिंदुत्वाशी जो संबंध आहे त्याच्या आसपासही भारतीय जनता पक्ष फिरकू शकत नाही तुमचं व्यापारी हिंदुत्व आहे तुमचं नकली हिंदुत्व आहे छत्रपती शिवाजी महाराजांची जय भवानी ही कुलदैवत आहे महाराष्ट्राची त्याच्यावर तुमचं निवडणूक आयोग बंदी आणताय आणि तुम्ही हातचोळत बसलाय चला मुख्यमंत्री मुलाखत दिली एका वृत्तपत्राला त्यात त्यांनी असं थेट म्हणलं की महाविकास आघाडी सरकारचा अनेक भाजपच्या मंत्र्यांना जेलमध्ये टाकण्याचा डाव होता आणि मोठ्या केसेस त्यांच्या विरोधात घेण्यात आले त्या सरकारमध्ये एकनाथ शिंदे सुद्धा होते ना स्वतः एकनाथ शिंदे तुरुंगाला घाबरून पळाले ना शिवसेनेमध्ये होते आणि भारतीय जनता पक्ष त्यांना तुरुंगात टाकणार होतं ईडी आणि सीबीआय त्यांनी समोरून सांगावं ते कुठे कुठे जाऊन रडले मला तुरुंगात जायचं नाही म्हणून ते काय सांगतात खोटे बोलतात भारतीय जनता पक्षामध्ये एकतर भ्रष्टाचारांना स्थान आहे किंवा खोटं बोलणाऱ्यांना स्थान आहे किंवा एखादा म्हणून भारतीय जनता पक्षात गेला की त्याला खोटं बोलण्याची ट्रेनिंग दिलं जातं रामभाऊ मार्गी प्रतिष्ठानमध्ये मा तुम्ही कसं खोटं बोललं पाहिजे तुम्ही कसे खोटे आरोप केले पाहिजे यासाठी प्रशिक्षण भारतीय जनता पक्षात दिलं पाहिजे त्यानुसार अजित पवार असतील एकनाथ शिंदे असतील हे सगळे अगदी मस्तपैकी रेटून खोटं बोलतायत पण आज तुम्ही जेलमध्ये जा तुम्ही जेलवारी तुमची टळली असेल पण उद्या टळणार नाही हा इशारा आहे संजय सिंग का बयान आया के आया जो है वो के लिए काम करेंगे मैं उनसे सहमत और ये बात संजय सिंह बार बार बोलते थे इसलिए उनको जेल में भेजा गया है हम इंडिया के लिए काम करेंगे इंडिया यानी अड़ानी नहीं और इंडिया यानी मोदी भी नहीं ना अमित शाह है ये भारत देश है ये इंडिया है चलिए थैंक यू